लिखते जाइए, whoever knows the answer will raise the hand. So draw this. Question is, in the diagram shown, the cell and emitter both have negligible resistance. The resistors are identical. With switch K open, the emitter shows 0.6 ampere. With switch open, emitter shows 0.6 ampere. What will be emitter reading when switch is closed? With switch K open, the emitter shows 0.6 ampere. What will be emitter reading when the switch is closed? You have to solve this. Any idea? Kaise karenge solve? Any idea to anyone? Koi bata sakta hai kaise karenge isko? See, when the key K is open, then current will, that will be coming from here, will enter this resistor and this resistor. The current passing through this resistor will stop here. So it can't go back. That means these two resistances will play the role then. These two resistances will be in the circuit then, right? So we will consider only these two resistances when the key K is open and they have given emitter reading 0.6 ampere. So when key K is open, current is given 0.6 ampere. That corresponds to two resistors in parallel. So resistance of the circuit is R by 2. When there are two resistors in parallel, so aap unka equivalent resistance kaise likhoge? R by 2. Right? Equivalent resistance will be R by 2. So accordingly, you can write I is equal to V over R. 0.6 is equal to V over R by 2. Okay, that means V is equal to how much? 0.3 R. ये आपकी equation number 1 होगी. इसका मतलब battery voltage है 0.6 over R. You can say. Is this step clear to you? First step is clear to you. तो V हमने लिख लिया क्योंकि वो भी given नहीं है. उसको हम सेकेंड केस में पुट कर देंगे. सो दिस वॉज द केस व्हेन द की के इज ओपन. नाउ व्हेन वी क्लोज दिस की, करंट फ्लोज थ्रू दिस रेजिस्टर आल्सो. नाउ ऑल द थ्री रेजिस्टेंसेस विल बी देयर इन द सर्किट. सो व्हेन की के इज क्लोज्ड, देन कितना करंट है वो निकालना है. देन द रेजिस्टेंस ऑफ द सर्किट इन पैरेलल विल बी आर बाय 3. So again use I is equal to V over R. In this case, what is the current we want to find? Battery potential the way, na? So put this V here, 0.3 over R. And put this R here, R by 3. That is R by 3. All right. So ye aapka aa gaya yahan pe. 0.3 over R और R by 3. नहीं, एक सेकेंड, यहां से क्रॉस मल्टीप्लाई करके 2V over R आता है 0.6, ठीक है 0.3. तो V आता है 0.3 into R, 0.3 into R. तो R कैंसिल हो गया, 3 ऊपर चला गया. सो योर करंट इज 0.9 एम्पियर नाउ. So the answer is 0.9 ampere. Have a look at this question. The question was, when the key K is open, the emitter reading is 0.6 ampere. What is the reading of emitter when key K is closed? Okay? When key K is closed. So it is the time when you have to start practicing from different books. You have to solve different types of numericals. जितने न्यूमेरिकल्स आप सॉल्व करोगे, जितने क्वेश्चन सॉल्व करोगे फ्रॉम डिफरेंट बुक्स,
उतना ही बेनिफिशियल रहेगा, कैसा भी पेपर आ जाए यू शुड बी एबल टू डू। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लिखते हैं, राइट डाउन द नेक्स्ट वन। Two resistors R1, R2 are given. In three different combinations. ठीक है, देर आर थ्री डिफरेंट कॉम्बिनेशंस R1, R2, R3 एंड इट्स गिवन दैट टू रेजिस्टर्स आर कनेक्टेड इन पैरेलल, सो विच इज द करेक्ट कॉम्बिनेशन शोइंग R1, R2 इन पैरेलल। आपको ये बताना है इनमें से किस कॉम्बिनेशन में टू रेजिस्टर्स R1, R2 हैव बीन कनेक्टेड इन पैरेलल। यस तान्या, आप बताओ। यस मैम, ए ऑप्शन। ये बताओ व्हाई नॉट बी और सी। मैम उनमें तो वैसे ही बेंड करके लगाया हुआ है सीरीज में। सो व्हाट, फिर क्या हो गया बेंड करके लगाया? जब हम ऐसे लगाते हैं क्रिस क्रॉस में बेंड करके लगाते हैं तो भी तो तीनों पैरेलल में होते हैं ना, तो इस तरह से भी चेक करो। ठीक है, बताइए कैसे। ए में तो अनडाउटेडली दिख ही रहा है कि पैरेलल में है, चेक करो बी और सी में तो नहीं है कहीं। यस, एनी अदर स्टूडेंट वुड लाइक टू आंसर? बिसम, हाँ आप बताओ। ऑल ऑफ देम आर इन पैरेलल। यस, ऑल ऑफ दीज हैव बीन कनेक्टेड इन पैरेलल। ऑल द थ्री कॉम्बिनेशंस आर प्रेजेंटिंग R1, R2 इन पैरेलल विद ईच अदर। ठीक है, क्योंकि आप देखिए कि ये दोनों पॉइंट्स में कनेक्टेड है R1, R2। ठीक है, ये दोनों पॉइंट्स भी इस सेल के अक्रॉस है और ये जो R2 है ये भी सेल के अक्रॉस ही लगा हुआ है। सो व्हेन दे आर कनेक्टेड बिटवीन सेम टू पॉइंट्स दे आर इन पैरेलल। और इधर भी देखिए, ये भी बैटरी के दो टर्मिनल्स के अक्रॉस लगा हुआ है और ये R2 भी बैटरी के टर्मिनल्स के अक्रॉस लगा हुआ है। आप इस कनेक्शन को अगर आप यहाँ पे ज्यूम कर लो तो ये बिल्कुल उसके पैरेलल हो जाता है। ठीक है, सो ऑल द थ्री कॉम्बिनेशंस आर गिविंग R1, R2 इन पैरेलल कॉम्बिनेशन। ठीक है, ये तीनों में पैरेलल में लगा हुआ है। ठीक है, एनी डाउट रिगार्डिंग दिस? Okay, next question is, tell me the physical quantity whose unit is mohmeter inverse. Tell me the quantity whose unit is mohmeter inverse. Kaun batayega? Raise hand if you know the answer, mohmeter inverse. I hope ye question sabko aana chahiye. Yes, Princy? मैम कंडक्टिविटी। यस वेरी गुड, दैट इज कंडक्टिविटी, दैट इज कंडक्टिविटी इंडीड। ओके नेक्स्ट लिखिए, अब नेक्स्ट क्वेश्चन। Circuit 1 and this is circuit 2.
हाँ जी, दिस इज सर्किट टू. नोट डाउन द क्वेश्चन. टू सर्किट्स आर शोन, बैटरीज आर आइडेंटिकल. इन सर्किट वन एमिटर रीड्स 1.2 एम्पियर. इन सर्किट वन एमिटर रीड्स 1.2 एम्पियर. नोट कर लो. इन सर्किट टू एमिटर वन रीड्स 6 एम्पियर एंड एमिटर टू रीड्स 3 एम्पियर. ये टू है. एमिटर वन रीड्स 6 एम्पियर एंड एमिटर टू रीड्स 3 एम्पियर. निकालना क्या है? फाइंड रीडिंग ऑफ वोल्ट मीटर इन सर्किट वन, कंबाइंड रेजिस्टेंस इन सर्किट टू एंड वैल्यू ऑफ आई वन इन सर्किट टू. तीन चीजें निकालनी. आई रिपीट द क्वेश्चन. टू सर्किट्स आर शोन विद आइडेंटिकल बैटरीज. इन सर्किट वन एमिटर रीड 1.2 एम्पियर. इन सर्किट टू ए वन रीड 6 एम्पियर एंड ए टू रीड्स 3 एम्पियर. ए टू रीड्स 3 एम्पियर. फाइंड रीडिंग ऑफ वोल्ट मीटर इन सर्किट वन. चलिए पहले हम रीडिंग ऑफ वोल्ट मीटर निकालते हैं सर्किट वन में. ठीक है, तो व्हाट इज द करंट फ्लोइंग इन द सर्किट? 1.2 एम्पियर. व्हाट इज द रेजिस्टेंस ऑफ द सर्किट? दोनों सीरीज में लगे हुए हैं, 15 ओम हो गया. सो आई इज इक्वल टू वी इज इक्वल टू आई आर विल गिव यू बैटरी पोटेंशियल. आई इज 1.2 एंड आर इज 15. So the potential difference, reading of voltmeter in circuit 1 is 18 volt. Check your answer. Is it okay? Any doubt in this numerical? Is it fine? Now let us see second part. Combined resistance in circuit 2. Find equivalent resistance of circuit 2. Waiting for your answer. I won't be solving this question. You will solve this and tell me the answer. Yes, hurry up. Solve this question and tell me. Yes, Vimaan. 3.3. Very good. 3.3. तो दोनों पैरेलल में है बस. ठीक है, सो पैरेलल में 5 × 10/5 + 10 × 3 दैट इज 3.3 ओम. ओके, नाउ हु विल डू द थर्ड पार्ट? थर्ड पार्ट ऑफ द क्वेश्चन इज फाइंड द वैल्यू ऑफ आई वन इन सर्किट टू. इस सर्किट में आई वन निकालना है. लेट अस अज्यूम दिस इज आई करंट और बैटरीज आइडेंटिकल हैं, तो ये भी 18 वोल्ट की है ना. तो अगर इसमें I2 जा रहा है, आई वन जा रहा है और इसमें I2 जा रहा है, ठीक है, तो आपको पता चल गया कि I2 वैल्यू ऑफ I2 इज 3 एम्पियर बिकॉज रीडिंग ऑफ एमिटर A2 इज दिस. और व्हाट इज द वैल्यू ऑफ I1? कौन बताएगा I1 की वैल्यू क्या है? इज इट डायरेक्टली 6 एम्पियर? व्हाट डू यू गेट? I1 क्या 6 एम्पियर है डायरेक्ट? आप भी समझो, बोलो. 4.5 एम्पीयर. कितनी है? कितना है? 4.5. कैसे? 18/4. 18/4 कहां से? 4. फोर कहां से है? रेजिस्टेंस. रेजिस्टेंस फोर कैसे है? फोर कहां है रेजिस्टेंस? ओके, मैम वीडियो इज अ लिटिल बिट ब्लर. आई कांट सी इफ इट्स फोर और फाइव. आई डोंट गेट यू. क्या? 2.6.
3.6 is the right answer. Yes, explain Divyansh how. मैम रेजिस्टेंस I1 की निकालनी है तो रेजिस्टेंस हमको 5 ओम दिया हुआ है. हाँ. और मैम 13 वो भी दिया हुआ है मैम. 18. यस मैम 18. ये पैरेलल में है बैटरी के साथ तो इसके अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो 18 है. तो V is equal to IR. हाँ 5 I1 is 18. So I1 is 18 by 5. 3.6 ampere. Yes, this is the right answer. और भी बहुत सारे तरीके थे वैसे यहाँ पे जिससे आप निकाल सकते थे करंट. पर उससे बिल्कुल सेम नहीं आता बिकॉज इफ वी सी द रीडिंग्स ऑफ एमिटर्स आई वाज टेलिंग यू कि आई डिवाइड हो रहा है I1 I2 दो पार्ट्स में. यहां से I1 और यहां से I2 जब मीट करेंगे दिस इज I. तो अगर इन्होंने I को 6 दिया हुआ है एंड I2 इज 3 एम्पियर तो आपका I1 जो है I-I2 भी होना चाहिए. Because I is I1 plus I2. So if we follow this, तो फिर तो हमारा आंसर 3 एम्पियर बनता है. इसका मतलब उन्होंने जो एमिटर की रीडिंग है 3.6 नहीं अब 3 एम्पियर आ रही है. एमिटर की रीडिंग जो है थोड़ी राउंडेड ऑफ इसका मतलब दी हुई है तो या तो वो नहीं देते वो तो बेटर रहता. बट चलो वी हैव दैट डायरेक्ट मेथड की 5 I1 इज इक्वल टू 18. वी शुड हैव नॉलेज ऑफ दिस थिंग देन वी कैन डू इट. ओके अब नेक्स्ट क्वेश्चन लिखिए. राइट डाउन द नेक्स्ट क्वेश्चन. इन दिस अरेंजमेंट शोन In the arrangement shown, a conductor carrying current is shown placed in a magnetic field. Indicate the direction of force experienced by the conductor. Also name the rule involved. Chaliye, which rule we will apply and what will be the direction of force experienced by conductor? Yes, Vivan. Fleming left hand rule. Very good. और direction क्या होगी? वो हम किसके भी आपसे बताना था मतलब option दे downward upward. Upward downward के basis पे. Downward शायद. Downward. Yes. तो इसको apply करें. North to south ही आपकी four finger होगी horizontal. Current ऊपर हो गया. Middle finger ऊपर होगी. ये इधर. तो अब आप देखो फोर्स इनवर्ड है. फोर्स है इनवर्ड और डाउनवर्ड. तो ये आंसर इज इनवर्ड और डाउनवर्ड परपेंडिकुलर टू द प्लेन ऑफ दिस बोर्ड. ऑल्सो इफ यू वॉन्ट टू एड यू कैन राइट क्योंकि ये हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दिए हुए हैं तो जो थर्ड डायरेक्शन है फोर्स की वो परपेंडिकुलर होगी टू द प्लेन ऑफ पेपर और परपेंडिकुलर टू द प्लेन ऑफ बोर्ड. ठीक है राइट. किसी को नहीं समझ लगा? किसी को नहीं समझ लगा हो तो पूछ सकते हो. इज इट क्लियर? आई अगेन अप्लाई द रूल वंस. फोर फिंगर इन द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, देन सेंट्रल फिंगर इन द डायरेक्शन ऑफ करंट अपवर्ड, देन सी व्हाट इज द डायरेक्शन ऑफ थंब, दैट इज इनवर्ड्स. थंब इनवर्ड्स परपेंडिकुलर. ठीक है. So downwards or inwards, that is the answer. Is that clear? Downwards or inwards? Chaliye, next question likhiye. A 4 ohm non-insulated matlab conducting, theek hai? A 4 ohm non-insulated resistance wire is bent in the middle
A 4 ohm non-insulated resistance wire is bent in the middle by 180 degree. Bent in the middle by 180 degree, and both the halves are twisted with each other. And both the halves are twisted with each other. What will be its new resistance? Both the halves are twisted with each other. What will be new resistance? चलिए क्या करेंगे इसमें? एक वायर थी, आपने उसको 180 डिग्री बेंड कर दिया, मतलब बिल्कुल रिवर्स कर दिया दूसरे एंड, मींस उसको फोल्ड कर दिया, बस वही लिखा होगा, ठीक है? जस्ट दे हैव यूज्ड डिफरेंट लैंग्वेज, तो इट इज फोल्डेड, डबल्ड ऑन इटसेल्फ, इसका मतलब ये है। तो उसकी लेंथ हाफ हो जाएगी और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन डबल हो जाएगा पहले से। चलिए टेल मी द आंसर नाउ। लेंथ विल बी हाफ, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन विल बी डबल, टेल मी व्हाट इज द रेजिस्टेंस ऑफ द वायर नाउ। यस, आंसर्स, वेटिंग फॉर योर आंसर। नाउ आई आस्क एनी स्टूडेंट ऑफ माय चॉइस, नाउ सेम स्टूडेंट्स आर आंसरिंग द क्वेश्चन, 3-4 आर देयर हु आर आंसरिंग अगेन एंड अगेन। यस सक्षम, आप बताओ। मैम 1 ओम होगा। 1 ओम, यस, एक्सप्लेन हाउ। We'll use this formula, R is equal to rho L by A and original resistance is given 4 ohm, ठीक है? Original resistance दिया हुआ है, हाँ जी बोलो। मैम L double हो जाएगा, नहीं, length half हो जाएगा, L by 2 होगा, A into V 2 हो जाएगा। Yes, length will be half, area of cross section will be double, क्योंकि वो double किया ना हमने, उसको fold किया तो thick हो जाएगी। So yes, R dash is rho L dash by A dash. So this is rho L by 2 and area will be 2A. So ye ho gaya 1 by 4 rho L by A. Rho L by A is given 4, previous resistance is given 4. So 4 by 4 answer is 1 ohm. So 1 ohm would be the answer. Any doubt to anyone? Yes, any doubt to any student, you can ask. Clear? Chaliye. As you all have done Ohm's experiment, you know how to read the scales. So on the basis of that, there is a question. Let's do. रीडिंग नोट करिए, देर इज अ मिलीमीटर एंड अ वोल्ट मीटर, यू हैव टू फाइंड रेजिस्टेंस, यू हैव टू फाइंड रेजिस्टेंस। सो आई एम ड्रॉइंग द स्केल, yes, tell me the reading of resistance,
First of all, who will tell me what is the reading of milliammeter? What is the reading of this milliammeter here? What is the least count? And what is the reading? Yes? Kisko pata hai? Raise hand. Haan, 180 milliampere. Kitni hai milliammeter ki? 180. 180. Yes. One division is equal to how many? 20 milliampere. Kyunki between 0 and 100 there are 5 divisions. So one division is 20 milliampere. So ye 200 se one division it is behind. So the reading of current is 180 milliampere. We have to convert it into ampere if we want to find resistance in ohm. So it must be converted into amperes. Right? After that, what is voltmeter reading? Kaun batayega? How much is voltmeter reading? Who will tell? Yes, Vivan. 2.8. ध्यान से देखो. थोड़ा सा वैसे. One division 0.2 की है क्योंकि between 0 and 1 there are 5 divisions. So one division is 0.2. तो ये 2 के बाद 1/3 divisions हैं. कितनी हो गई? 2.6 volt है voltmeter की reading. So that is 2.6. Now R is equal to V upon I. 2.6 over 180 into 10 raised to power minus 3. Solve that. ठीक है, इसको सॉल्व कर लीजिए, ये आपका आंसर आ जाएगा ओम. दिस विल बी योर आंसर इन ओम देन. Okay, another question now. Let's complete that also. Agar abhi nahi hua, to complete karna ghar se. Yes. X and Y are two emitters here. X, Y and Z are three emitters here. Yes. X, Y and Z are three emitters here. Y reads 0.5 ampere. Reading of Y is 0.5 ampere. Find reading of X and Z and total resistance of circuit. Find the reading of X, Z and total resistance of circuit. Chaliye, kariye solve isko. Tell me what's the answer. Reading of X and Z nikalni hai and total resistance of the circuit to aap, you can make out easily. Yes, only Vivan again and again. What about others? दक्ष आप बताओ. दक्ष इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस तो बता सकते हो. दक्ष यू टेल द इक्विवेलेंट. हाँ चलो बताओ फिर करो सॉल्व. ये दोनों पैरेलल में उसके साथ ये सीरीज में.
मैम वो पहले पैरेलल निकाल के हाँ निकालो हाँ तो निकालो अभी तक हुआ नहीं सॉल्व लिख ही नहीं था थोड़ा बड़ा बड़ा लिख दो कि यही प्रॉब्लम रहेगी बाकियों ने सॉल्व भी कर लिया तान्या आप बताओ 4 ओम 4 ओम यस पहले 6 और 3 पैरेलल में 6 × 3/6+3 और प्लस वो सीरीज में है ठीक है तो ये 9 हो गया 3 × 3 = 9 2 + 2 = 4 ओम सो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस इज 4 ओम फर्स्ट ऑफ ऑल इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस इज 4 ओम हियर राइट देन इसमें से करंट गिवन है इफ वी से टोटल करंट इज आई देन हियर इज आई वन हियर इट इज आई टू एंड आई वन इज ऑल्सो गिवेन 0.5 एम्पियर Yes, you have to find the readings of X and Y. X means total current and Z. Z means current through the other branch. हाँ, दिव्यांश बताओ total current कितना आ रहा है? How much is total current? बताओ. दिव्यांश unmute. मैम एक मिनट मैम निकाल रहा हूँ हाँ अब बस आपने I is equal to V over R लगाना है ठीक है V तो given नहीं है ठीक है V is not given here तो फिर आप दो इक्वेशंस yes, है ना यू कैन फॉर्म टू इक्वेशंस V is equal to IR here and is equal to IR here सो यू कैन राइट 6 × 0.5 is equal to 3 × I2 यहां से I2 आ गया तो पहले I2 आएगा फिर I1 + I2 करके I आ गया ठीक है तो आपका फाइनल आंसर आएगा 4 ओम वो तो टोटल रेजिस्टेंस हो गया ना दोनों की रीडिंग्स आपने निकाली ठीक है चलिए सॉल्व दैट